बेसिकली हमारी प्रॉब्लम क्या है कि जो नहीं करना चाहता उसको भी करवाना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप में से यहाँ पे कुछ लोग बैठे हैं जो कहते हैं कि भाई आप कुछ भी बोल दो, हम तो जैसे थे वैसे ही रहेंगे, उखाड़ लो जो उखाड़ सकते हो, आप अकेले आ जाओ, आप साथ में ओझा सर को ले आओ, आप 10 को ले आओ, हम तो नहीं बदलने वाले, उनका कोई कुछ कर सकता है। समझ गए? तो यहाँ पे किसका एक्चुअल में किसकी लाइफ बदलने वाली है? यहाँ पर हो सकता है कुछ साल बाद आप ही में से कोई यहाँ पर बैठा होगा, बट वो इंसान कौन होगा? जो खुद अंदर से बदलना चाहता है ना। थैंक यू सर। बेटा जो भी इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा, मैं उसकी सारी इच्छाएं पूरी कर दूंगा। यकीन ना हो तो करके देखो और जाते जाते कमेंट में हर हर महादेव लिख दो।